Hello students, let's start the class. Now today we are going to teach you phonic sound. Phonic sound इसे हम वॉयल साउंड भी कह सकते हैं. फोनिक साउंड A to Z तक के हर लेटर के लिए होता है, लेकिन हमारा यहाँ पे वॉयल साउंड ही मेन टारगेट है. आइए स्टार्ट करते हैं. लुक हियर. फर्स्ट थिंग इज बॉल. बॉल क्या है ये? बॉल. BALL. बॉल. बॉल मीन्स गेंद. सेकेंड थिंग इज पैड. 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 PAD. पैड. पैड आप जानते ही हैं, लिखने के लिए यूज किया जाता है. थर्ड थिंग इज बैग. BAG. बैग. बैग. बैग मीन्स थैला. फोर्थ बैट. बैट. BAT. बैट. बैट मीन्स बल्ला. एंड नेक्स्ट इज मैट. मैट. आप साउंड पर ध्यान दीजिए, साउंड पर फोकस कीजिए. मैट. एट ए ये उच्चारण हो रहा है, ठीक है. साउंड आएगा हमारा मैट. MAT. मैट. मैट मीन्स चटाई. लैड. LAD. लैड. लैड मीन्स लड़का. वॉल. वॉल. WALL. वॉल. वॉल मीन्स दीवार. नाउ नेक्स्ट एप्पल. एप्पल. APPLE. एप्पल. एप्पल मीन्स सेब. खाते ही हैं आप लोग, रोज खाया करिए. एन एप्पल अ डे. डॉक्टर आपको पता ही है. टेल. TAIL. टेल. TAIL. टेल. टेल मीन्स पूछ. कैट. कैट. CAT. कैट. कैट मीन्स बिल्ली. कैप. CAP. कैप. CAP. कैप. कैप मीन्स टोपी. रैट. RAT. रैट. रैट मीन्स चूहा. रैट. नाउ हमें आपको फिर से एक बार रिपीट करते हैं. बॉल. पैड. बैग. बैट. मैट. लैड. वॉल. एप्पल. टेल. कैट. कैप एंड रैट. इन सभी वर्ड्स में कॉमन चीज थी, वो था ए. ए साउंड. फोनिक साउंड ऑफ ए. फोनिक साउंड ऑफ ए. ए क्या है हमारा? ए हमारा वॉयल साउंड है, वॉयल है. आप सभी जानते हैं A, E, I, N, O एंड U. ये 5 लेटर्स आपके वॉयल्स होते हैं. क्या होते हैं? वॉयल्स होते हैं. इन्हीं 5 वॉयल्स को हम यहाँ पे डिफाइन कर रहे हैं, जिसमें से आज आपका फर्स्ट है ए. ए. ए साउंड से बने हुए वर्ड्स को हमने यहाँ पर आपको दिखाया है. लुक, each word get a sound. सभी वर्ड्स में ए साउंड मौजूद है. हमको ध्यान से देखना है, उसको पढ़ना है, ठीक है. मैं फिर से रिपीट करती हूँ. बॉल. पैट. बैग. बैट. मैट. लैड. वॉल. एप्पल. टेल. कैट. कैप. रैट. देखिए, बीच में या आगे हम बीच में लगातार जब भी बोल रहे हैं उसको आपको केयर करिए. बॉल. और बीच में आया पैड. बैट. ये जो साउंड आ रहा है इसी को हम फोनिक साउंड कहते हैं. यही आपका टारगेट है. वॉयल्स का ए साउंड आज आपने जाना. इस तरह के और भी बहुत से वर्ड्स हैं जिसमें ए साउंड आता है. आप अपनी बुक से या अपने डेली वर्क की चीज़ों से, अपने हाउस में जो भी वर्ड्स यूज़ करते हैं उससे वॉयल साउंड ए को कैच करिए
और बार बार रिपीट करिए, ठीक इसी तरह जैसे ये आप लोगों ने रिपीट किया। ओके स्टूडेंट्स, इस तरह आप रिपीट करेंगे, बार बार रिपीट करेंगे, अगेन एंड अगेन करेंगे, तो आप फोनिक साउंड ए को वेरी क्लियरली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो आज का हमारा चैप्टर पूरा हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में वॉइस साउंड या फोनिक साउंड ई के साथ। टिल देन, गुड बाय एंड टेक केयर।